तो अनदर वेरी कॉमन टेक्निक जो कि हम हर रोज़ योगा क्लास में करते हैं, कपाल रंध्र धौती। तो कपाल रंध्र धौती इज बेसिकली अ फोरहेड मसाज। आपको क्या करना है, अपने दोनों अंगूठों को टेम्पल्स पे रखना है और बाकी 4 उंगलियों से लेफ्ट टू राइट एंड राइट टू लेफ्ट अच्छे से अपने फोरहेड की, कपाल की मसाज करनी है। तो ये एक शुद्धि क्रिया है, ये आपके फ्रंटल साइनसेस को क्लीन करता है। इट लीड्स टू बेटर ऑक्सीजनेशन, बेटर सर्कुलेशन नियर द ब्रेन एंड इट नॉट ओनली इंड्यूसेस रिलैक्सेशन बट ऑल्सो रिलीव्स हेडेक्स। तो ये आपको कितनी बार करना है, जस्ट स्टार्ट एंड डू इट 15 to 20 टाइम्स, लेफ्ट टू राइट टू लेफ्ट। अच्छा एक हल्का प्रेशर बनाए रखिए, 15 से 20 बार कीजिए। रोज सुबह उठते से ही आप ये कर सकते हैं या फिर दिन में कभी भी एक बार कर लीजिए या फिर सुबह और रात को सोने से पहले एक बार कर सकते हैं। सो दिस इज अ वेरी गुड टेक्निक फॉर ओवरऑल गुड हेल्थ एंड स्पेशली फॉर योर साइनसेस। तो कफ और कोल्ड होने के चांसेस कम हो जाए।